हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। होप यू आर डूइंग वेल। आज जो मैं आपको इस वीडियो में जो बताने वाला हूं कि बहुत सारे जो है ऐसे मेरे पास कॉल आए हैं और कुछ प्रॉब्लम जो है हमारे मैसेज में आए हैं। और उनका जो प्रॉब्लम यह है कि जो फेसबुक में जो वीडियोस जो डाला जाता है, जो पोस्ट आप करते हैं, तो उस पोस्ट में, उस वीडियो में जो है आपका साउंड नहीं आता है। राइट, लाइक इस तरह का जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो वीडियो मैं चला रहा हूँ, नीचे पे लिखा हुआ है कीपिंग हेल्थी और नीचे है वीडियो हैज़ नो साउंड। और एक वीडियो में दिखाता हूँ ना, नीचे यहाँ देखिए साइंस क्लास वीडियो हैज़ नो साउंड नीचे में। ठीक है, तो ये सारे प्रॉब्लम जो आपको यहाँ पे देखने को मिले, वीडियो हैज़ नो साउंड, यहाँ पे देखिए नवेद हुसैन के नीचे में लिखा हुआ है वीडियो हैज़ नो साउंड, क्योंकि वीडियो यहाँ पे नहीं चल रहा है, इसका साउंड नहीं है। तो इस तरह का प्रॉब्लम अगर आपको भी आ रहा है तो डेफिनेटली है कि ये प्रॉब्लम आपको अभी जस्ट जो है मैं आपको जो बताने वाला हूँ, आप लोग बने रहिए इस वीडियो में, आपको कैसे फिक्स करना है साउंड को। सो इस वीडियो को आप बिल्कुल एंड तक देखिए ताकि आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाए। राइट, अब आपको ये करना है कि आपको जाना है फेसबुक पर। राइट, तो आपको फेसबुक पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको फेसबुक में जो है टॉप राइट में जो है आपका 3 लाइन है, उसको क्लिक करना है। उसको क्लिक करने के बाद जो है आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है और आपको जो है यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए जो नीचे जब आएंगे तो सेटिंग एंड प्राइवेसी, इस पर क्लिक करना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी में क्लिक करने के बाद जो है आपको जो है यहाँ पे जो है जो लिखा हुआ सेटिंग, इस सेटिंग पर आपको क्लिक करना होगा। इस सेटिंग पर क्लिक करने के बाद जो है आपको नीचे आना है स्क्रॉल करते हुए। जब यहाँ पे देखें मीडिया, इस मीडिया पर जो है आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आप देखिए फ्रेंड्स, नीचे जो है आपको जो है आना है, जो आपका लिखा हुआ है एक जगह यहाँ पे वीडियो, आप देखिए यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो स्टार्ट विद साउंड, ये चीज़ें जो है आपका इनेबल होना चाहिए। राइट, वीडियो स्टार्ट विद साउंड, ये चीज़ें बिल्कुल आपका इनेबल होना चाहिए। और नीचे में देखिए जो साउंड इन द ऐप, साउंड इन द ऐप, ये भी चीज़ जो है आपका इनेबल होना चाहिए। ठीक है, ये दोनों का दोनों चीज़ जो है इनेबल होना चाहिए। और नीचे जो ओपन लिंक इन एक्सटर्नल ब्राउज़र है, ठीक है ना, इसको आप क्लिक कर सकते हैं। इसमें हो या नहीं हो इससे प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये दोनों चीज़ें जो है वीडियो स्टार्ट विद साउंड, ये चीज़ें आपका जो है दोनों दोनों चीज़ें होना चाहिए। उसके बाद जो है आपको सीधे जो बैक आना है और उसके बाद देखिए फ्रेंड अब क्या करना है, आपको जो है अपने मोबाइल सेटिंग पर जाना है। सेटिंग में जाने के बाद नीचे आना है आपको। ठीक है, नीचे आने के बाद जो है आपका जो है देखिए जो साउंड वाइब्रेशन है उसको क्लिक करना है। और ये जो आपका मीडिया है ये पूरा जो है आप इसको बढ़ा दीजिए, साउंड रिंगटोन बढ़ा दीजिए, नोटिफिकेशन अलार्म है इसको भी जो है आप इसको बढ़ा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। इसको बढ़ाने के बाद जो है अब आपको क्या करना है कि आपको जो है इसी में जो है सेटिंग में ही जो है आपको क्या करना है, बैक जाना है। बैक जाने के बाद नीचे आपको जो है यहाँ पे देखिए कि आपको अब क्या करना है कि आपको जो है जो ऐप मैनेजमेंट है इसको क्लिक करना है। ऐप मैनेजमेंट को क्लिक करने के बाद जो है आपको क्या करना है, अब जो है इस तरह से जो है जो ऐप लिस्ट है यहाँ ऊपर में है ना लिखा हुआ ऐप लिस्ट, आप देख सकते इसको क्लिक करेंगे आप लोग। इसको क्लिक करने के बाद जो ये ऐप सारे खुलेंगे अभी, ठीक है ना, आप खुलने दीजिए। उसके बाद जो है आपको क्या करना है, अब नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है, जहाँ पर फेसबुक है, ठीक है, उसी को क्लिक करना है। फेसबुक को यहाँ पे आ गया, इसको क्लिक करते हैं हम फेसबुक को। ठीक है, इस फेसबुक को क्लिक करने के बाद अब जो है फोर्स स्टॉप है ना, यहाँ पे लिखा हुआ ऊपर में देख सकते हैं आप लोग फोर्स स्टॉप। तो इस फोर्स स्टॉप को आप जो है क्लिक करेंगे। फोर्स स्टॉप आपको कर दिए आप। ठीक है, फोर्स स्टॉप को क्लिक करने के बाद जो है अब आप क्या करेंगे कि फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कि नीचे जो आ रहा है क्लियर कैच, इसको जो है आपको क्लिक करना है। क्लियर कैच को क्लिक करेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो भी हो जाएगा। हाँ, क्लियर डाटा को नहीं करेंगे, नहीं तो पूरा डाटा जो है आपका ख़त्म हो जाएगा, तो उसको नहीं करना है आपको। ठीक है ना, अब करना क्या है, आपको बैक आना। बैक आने के बाद देखिए अब जो है आपको यहाँ पे जो परमिशन है, ठीक है ना, इसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद आप देखिए यहाँ पे जो है जो परमिशन है यहाँ पे नीचे है ना आपका, ये चीज़ें जो है आपका रहना चाहिए परमिशन में। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको इस तरह से जो है माइक्रोफोन परमिशन है, इसको आपका अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, ये चीज़ होना चाहिए। उसके बाद जो है अब क्या करना है आपको, आपको जो है इस तरह से जो है अब आपको जो है बैक आना है। ठीक है, बैक आने के बाद जो है आपको ये चीज़ें जो है आप देखें कि आप जो है अब कोई दिक्कत नहीं है, आप सीधे जो है अब जा सकते हैं फेसबुक में और अपने वीडियो को जो है आप देख सकते दोबारा कि आपका वीडियो में जो है अब ये साउंड आने लगेगा। कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने वीडियो को क्लिक कर सकते हैं इस तरह से। इस तरह से आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। अब देखिए ये वीडियो जो चल रहा है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, इसमें कोई साउंड वाला ऐसा कोई बात नहीं है। इसका जो है साउंड जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो चुका। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहा होगा। आप इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए जिसको ये प्रॉब्लम आ रही है। सो थैंक यू, हैव अ नाइस डे।